हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक मजेदार ट्रिक। तो आइए हम देखते हैं। क्या आप जानते हैं जल का पर्यायवाची शब्द, कमल का पर्यायवाची शब्द, बादल का पर्यायवाची शब्द और नदी का पर्यायवाची शब्द? दोस्तों, इन पर्यायवाची शब्दों से संबंधित प्रश्न हिंदी के ऑल एग्जाम में आते हैं। दोस्तों, जल का मतलब तो आपको पता ही होगा, जल का मतलब होता है पानी। कमल भी पानी में उगता है, बादल में भी पानी होता है और नदी में भी पानी होता है। दोस्तों, अगर आप जल का पर्यायवाची याद कर लेंगे ना, तो आपको कमल, बादल और नदी के पर्यायवाची शब्द भी याद हो जाएंगे। यही ट्रिक आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। तो आइए अब हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं जल के पर्यायवाची शब्द। नील, वारी, अंबू, तोय, सर और सलील। अब हम इन्हीं शब्दों से कमल का पर्यायवाची शब्द बनाएंगे। तो आइए हम बनाते हैं। दोस्तों, ये जल लिखा हुआ है, इसमें बस आपको इसके पीछे जा लगा देना है। ऐसे ही आपको नील के आगे जा लगाना है, ऐसे ही आपको वारी के आगे भी जा लगाना है और अंबू के आगे भी जा लगाना है। ये हो गए कमल के पर्यायवाची शब्द। इन्हें मैं आपको एक बार बोल के भी बता देता हूँ। जलज, नीरज, वारिज और अंबुज। अब हम इन्हीं शब्दों से बादल का पर्यायवाची शब्द बनाएंगे। तो आइए हम बनाते हैं। इसमें भी आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस सब में जा को हटा के दा लगा देना है। ये जल के आगे मैंने लगा दिया द, नीर के बाद भी मैंने लगा दिया द, वारी के आगे भी मैंने द लगा दिया और अंबू के आगे भी मैंने द लगा दिया। दोस्तों, जो यहाँ तोय लिखा हुआ है, इसमें बस आपको ता को पा बनाना है, ये ओ की मात्रा हटा के या के बाद लगानी है और द जोड़ देना है। ये हो गए बादल के पर्यायवाची शब्द। इन्हें भी मैं आपको एक बार बोल के बता देता हूँ। जलद, नीरद, वारिद, अम्बुद और पयोद। ये हो गए बादल के पर्यायवाची शब्द। अब हम इन्हीं शब्दों से नदी का पर्यायवाची शब्द बनाएंगे। तो आइए हम बनाते हैं। दोस्तों, ये देखिए, यहाँ पे सर लिखा हुआ है, इसमें बस हम ल में बड़ी ई की मात्रा लगा देंगे, तो ये हो गया सरी। और इसके बाद आपको बस ये जो बड़ी की मात्रा है उसको हटा के इसमें छोटी की मात्रा लगानी है और ता लगाना है, तो ये हो गया सलीता और ये है सलील। तो इसमें आपको कुछ ज्यादा नहीं करना है, बस इस ला के आगे एक आ का डंडा लगा देना है। तो ये बन गया नदी का पर्यायवाची शब्द। यानी कि दोस्तों, नदी के हो गए सली, सलीता और सलीला। दोस्तों, अब तो आपको जल के पर्यायवाची से कमल, बादल और नदी के पर्यायवाची शब्द बनाने आ ही गए होंगे। और अगर आ गए हैं तो मेरे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।